स्कूल में एक टीचर थीं जिनकी आवाज बहुत भारी थी। बच्चे उन्हें पीछे से लाउड स्पीकर मैडम कहते थे। वो बहुत सख्त थीं और बच्चों को हर दिन 5 से 6 पेज का होमवर्क देती थीं। एक दिन मैडम क्लास में आईं और बोली, बच्चों आज मैं सवाल पूछूंगी, सही जवाब दोगे तो होमवर्क कम होगा। सब बच्चे खुश। मैडम ने पूछा, बच्चों बताओ अंडा हमें कौन देता है? बच्चे बोले, मुर्गी देती है। मैडम ने फिर पूछा, बच्चों बताओ कपड़ा कौन बनाता है? बच्चे बोले, करघा बनाता है। मैडम ने फिर पूछा, बच्चों बताओ कंप्यूटर कौन चलाता है? बच्चे बोले, इंसान चलाता है। मैडम मुस्कुराई और बोली, बहुत बढ़िया। अब आखिरी सवाल बच्चों, बताओ लाउड स्पीकर हमें क्या देता है? बच्चों ने जो जवाब दिया सुनकर मैडम को चक्कर आ गए, लेकिन उसे सुनने से पहले कल आपको किसी से पैसे मिलेंगे। अगर आपने 3 सेकंड में चैनल को लाइक और सब्सक्राइब किया तो 3, 2, 1, go! अब ध्यान से सुनो। सभी बच्चे एक साथ बोले, मैडम लाउड स्पीकर हमें हर दिन कान का दर्द और होमवर्क देता है।